वाओ, तो बच्चों ये हम आपके लिए लेके आए हैं ट्रेन। कितनी खूबसूरत ट्रेन है। और इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इसको चला के चेक करते हैं कैसे ये चलती है। वाओ, कितनी खूबसूरत। इधर खड़ी हो जाओ। ये इंजीनियरिंग डब्बे, ये ट्रेन की क्रेन भी होती है साथ में। चलो तो हम इसको जोड़ के चेक करते हैं कि इसमें कैसे चलना है। इसको ऐसे लगाते हैं। तबाह ले आता हूँ ऐसे। चलो इसको ना जोड़ के चेक करते हैं किसने कैसे चलना है। जोड़ के ना इसको चेक करते हैं हम। वाओ, चलो इसको अब ना चला के चेक करते हैं। चल जा चकाचक। वाओ, कितनी खूबसूरत। वाओ, चक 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 चक। अब इसके पीछे ना ये लगाते हैं। इंजन है किसका डब्बा, उसके पीछे ये लगाना है हमने। चलो बैक अब चलो। वाओ, खूबसूरत, अमेजिंग। वाओ, खूबसूरत। कितनी खूबसूरत ट्रेन लग रही है हनी की। चक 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 चक।
कितनी खूबसूरत लग रही है। ओ साल कमज़ोर है।